अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ हकीम कारी आमिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम आमिर ऑफिशियल। सामईन मोहतरम, सर्दियों का मौसम आ चुका है और इस मौसम के अंदर अक्सर गले में ख़राबी हो जाती है, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, गले में बलगम और केरा गिरना शुरू हो जाता है, सर में दर्द नज़ले की वजह से गला ख़राब और फिर उसकी वजह से साथ में शिद्दत से बुखार भी हो जाता है। तो उसके लिए आज हम आपको आसान सा देसी नुस्खा बता रहे हैं। आप इसको इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको शफा अता फरमाएगा। और आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, अज़राए करम कहीं से स्किप नहीं करना। इसका तरीक़ाकार ये है कि आप अज्ज़ा और बनाने का तरीका नोट फरमा लें। इसके अंदर पहली चीज़ है मुनक्का। अच्छी नस्ल का आपने जो है मुनक्का ले लेना है। और दूसरी चीज़ है इसके अंदर किशमिश, और तीसरी चीज़ है लौंग। तीन चीज़ें हैं, पहली चीज़ मुनक्का, नंबर 2 किशमिश और नंबर 3 लौंग। अब इसको बनाने का तरीका ये है कि आप किसी भी बर्तन के अंदर 1 गिलास पानी डालें और 5 दाने मुनक्का के और 5 दाने किशमिश के और 3 जो है दाने आपने लौंग के डाल देने हैं। और हल्की आंच पर आप उस पानी को पकाएं। जब वो पक कर तकरीबन 1 कप के बराबर रह जाए तो आपने उसको उतार के छान लेना है। छानने के बाद नीम गरम आपने उसको पीना है। पीने के बाद आपने कोई चीज़ खाने पीनी नहीं है और कम अज़ कम आधा घंटे तक आपने खुली हवा में भी नहीं निकलना। बेहतर ये है कि आप कोई चादर या बिस्तर वगैरह लपेट कर आप बैठ जाएं या लेट जाएं। तो इसको बेहतर यह है कि आप रात को अगर इस्तेमाल करें तो और अच्छा है कि रात को पीकर आप सो जाएं और सुबह नमाज के बाद आप इसको पिएं और 15 से 20 मिनट या आधा घंटे तक आप जो है खुली हवा पे ना निकलें। इंशाअल्लाह ये केरा, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले में बलगम का गिरना, ये सब ठीक हो जाएगा। तो आपने इस नुस्खे को बनाएं, दुआओं में याद रखें। और जो हमारे नुस्खा याद अल्लाह की रज़ा के लिए और फ़ी सबीलिल्लाह बताए जाते हैं, तो आप दूसरे लोगों तक इन नुस्खाजात को पहुँचाया करें। कार खैर का काम है, कर भला जो हो भला, होता है भले का भला। और अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रा करम चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। कमेंट्स बॉक्स के अंदर सलाम का जवाब लाजमी दिया करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।